Hello students, welcome to your PDA. So today I am with Garima Sharma, who has got All India rank 4 in VIT entrance exam for MTech admissions 2022. So first of all, Garima, I just want some information from your side. Okay, so you just introduce yourself, including your BTech details and these things. Okay, thank you so much, sir. My name is Garima Sharma. I graduated from Rajasthan Technical University with 8.2 CGPA, and I gave GATE exam twice, once in 2021 and second is 2022. In 2021, I didn't qualify, and the second time I just qualified, and I gave paper in two paper. One is electrical and other one is instrumentation. My electrical score is 403 and instrumentation score is 452. And okay, so this year you got these two scores, 403 and 452. Yes, sir. Okay, so when you got this GATE score, what was your reactions? What you were thinking? Is this good or average or bad? What was your view on that score that time? In the month of March, you got the result? Yes, sir. So I was very disappointed by myself. I thought I cannot perform better again. And my family was also worried about me. I was also thinking lots of things was going on in my mind. And I was really demotivated that time and not thinking of other opportunities at that time and thinking of dropping again at that time. Okay, so you had earlier also you have some gap, and this time also you were thinking of dropping to take one more drop. Yes, sir. Okay, so were you not aware about this VIT exam? No, sir, I was not aware about it. I thought only BITS exam is a good opportunity and NIT and IITs is there. I was not aware about other colleges also. Okay, so you were not knowing that this VIT has very good placement opportunities, and if you want to get VLSI or embedded or artificial intelligence, a lot of good opportunities are there for students, and especially for electrical, electronic instrumentation, okay, as well as other branch students. For all, huge placement opportunities are there. Yes, sir. After joining the Yourpedia, I got to know about various other opportunities. And among them, one is VIT exam. So I go for it to this exam, and I can't believe that I scored this much good rank. I thought it's एक्चुअली गरिमा, क्या होता है कि जब भी गेट स्कोर हमारा बच्चों को आता है अराउंड 400-450, तो नॉट ओनली यू, मैनी स्टूडेंट्स गोट डिसअपॉइंटेड और वो सोचते हैं कि अब तो ये साल बेकार हो गया हमारा. Yeah. अभी हम पता नहीं, कुछ हमारे पास ऑप्शन नहीं है, एंड दे मैनी स्टूडेंट्स डोंट स्टडी फर्दर फॉर अराउंड 2 months. मैनी स्टूडेंट्स स्टॉप स्टडिंग ऑल्सो. So, yes. आप ये बताइए कि आपने ये गेट का जो सिचुएशन आपका बना था, ठीक है, वो तो ठीक है, बट वीआईटी के लिए जब आपको पता चला, ठीक है, जब भी आपको बताया गया कि ये एग्जाम भी है और यहाँ पे भी आप सेम जो आपको एनआईटीज में और आईआईटीज में प्लेसमेंट अपॉर्चुनिटी मिलती है, यू कैन गेट ऑल सच अपॉर्चुनिटीज हियर ऑल्सो. ओके, सो आपने तैयारी करना स्टार्ट किया, ये जस्ट आप बस कोई तैयारी नहीं की और बस एग्जाम में चले गए, मतलब आपने प्रॉपर प्लानिंग के साथ उसके लिए तैयारी किया? यस सर, मैंने पूरी प्लानिंग के अकॉर्डिंग ही करा था. मतलब हमने गेट का एग्जाम एक्चुअली दिया हुआ होता है, तो हमारा टेक्निकल उसमें हुआ होता है, प्लस उसमें एडिशन में इंग्लिश के क्वेश्चंस भी आते हैं, जो कि यूरोपीरिया में अलग से क्लासेस लगी थी, तो उससे हेल्प हो गई थी. मैंने इंग्लिश वहाँ से प्रिपेयर कर ली थी, बाकी जो टेक्निकल है, टेक्निकल मैंने गेट की और आईएएस के क्वेश्चन से प्रिपेयर कर लिया था सर, वो एक दो महीने के अंदर हो गया था. दसवीं की तैयारी पहले से हो रखी होती गेट की, और उसके कुछ मंथ्स के बाद ही एग्जाम हो जाता है, तो इतना कोई एफर्ट से डालने की जरूरत भी नहीं पड़ती है. Okay. तो गरिमा, आपका जो ऑल इंडिया रैंक है वो 4 है, कंबाइंड रैंक बनता है वीआईटी में जो सारी ब्रांच के लिए स्टूडेंट्स का. तो
इसमें आपको जो आप ब्रांच चाहेंगे यू कैन गेट एडमिशन इन एमटेक प्रोग्राम इन दैट ब्रांच, ओके, जो भी आप चाहेंगे। सो आपकी प्रायोरिटीज क्या है, मतलब किस ब्रांच में आप जाना चाहते हो? सो मेरी टॉप प्रायोरिटी तो सर VLSI डिजाइन ही है, एंड उसके बाद मेरी वो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस एंड डेटा साइंस है, बिकॉज इलेक्ट्रिकल स्टूडेंट्स को एम्बेडेड सिस्टम अलाउ नहीं कर रहे हैं, तो फिर मेरी फिर सेकंड प्रायोरिटी फिर वही डेटा साइंस। हाँ, तो क्योंकि इतनी रैंक पे तो ऑब्वियसली आपको जो बिल्लोर कैंपस है और वहाँ पे मतलब VLSI है वो ऑब्वियसली मिलना ही मिलना है, और वहाँ से मतलब मान के चलो कि 100% प्लेसमेंट होता है एक अच्छी अच्छी जितनी भी बड़ी बड़ी कंपनी है VLSI फील्ड में काम करने वाली या AI में काम करने वाली, मैनी कंपनीज विजिट फॉर कैंपस प्लेसमेंट देयर। तो अभी तो आप जो NIT के मतलब 700-750 स्कोर वाले बच्चे हैं, ठीक है ना, उन सब की रेंज में आ चुके हो एक तरीके से आप। हाउ आर यू फीलिंग नाउ? मुझे बहुत अच्छा लग रहा है, एक बहुत टेंशन थी बहुत टाइम से कि कोई कॉलेज मिलेगा या नहीं मिलेगा, अब तो बहुत रिलैक्स्ड है काफी कि आराम से मिल जाएगा कॉलेज और आगे प्लेसमेंट भी अच्छा हो जाएगा, तो बहुत रिलैक्स फील है और खुशी है बहुत कि अच्छा स्कोर करा। अच्छा गरिमा, ये बताइए कि जो आपने एग्जाम के लिए तैयारी किया और एग्जाम जो आपने दिया, तो मैनी स्टूडेंट्स जो अभी अवेयर नहीं है इसके बारे में, और नेक्स्ट ईयर बहुत सारे आपके जूनियर्स होंगे, ठीक है, वो भी फिर ट्राई करेंगे, तो थोड़ा सा आप जो एग्जाम का पैटर्न है ना उसके बारे में थोड़ा बता दीजिए। इसमें 1 मार्क्स क्वेश्चन ही होते हैं और नेगेटिव मार्किंग नहीं होती, प्लस पॉइंट हो गया हमारे लिए, और इसमें इंग्लिश भी इतनी हाई लेवल की नहीं होती, नॉर्मल बेसिक इंग्लिश होती है जो हम जनरली बोलते हैं, और जो टेक्निकल पोर्शन होता है वो 1 मार्क्स का, लाइक IES का पेपर या फिर AEN JEE काइंड ऑफ पेपर आता है, तो उस लेवल का ही होता है ज़्यादा क्वेश्चन का, और कुछ क्वेश्चन में प्रीवियस ईयर आप कहीं पे भी देख सकते हैं, जैसे गेट के भी 1-1 मार्क्स के क्वेश्चन और IES के जो क्वेश्चन होते हैं या फिर AEN JEE के जो आपने दिए होंगे एग्जाम उनके आपको मिल जाएंगे, तो ये ईजिली आपका ऐसे हो जाता है, और ज़्यादा बहुत मतलब लाइक बेसिक टू मॉडरेट इतने लेवल का ही होते हैं इसमें क्वेश्चन, ज़्यादा टफ नहीं होते, थोड़े कॉन्सेप्चुअल आ जाएंगे, न्यूमेरिकल बेस्ड आ जाएंगे एक दो, ज्यादा भी नहीं आते। ओके, और आप जैसे इलेक्ट्रिकल बैकग्राउंड से हैं, तो इलेक्ट्रिकल के कौन कौन से सब्जेक्ट ज्यादा यूजफुल रहे आपको वहाँ पे? सर इलेक्ट्रिकल के मेरे ज्यादातर एनालॉग और डिजिटल, मेरे को इसी फील्ड के अंदर जाना था, तो यही था कि एनालॉग और डिजिटल के लिए ज्यादा अच्छे से अगर आपको VLSI डोमेन के अंदर जाना है तो आप एनालॉग और डिजिटल अपना अच्छे से प्रिपेयर करके रखें, और सिग्नल प्रोसेसिंग आगे आप कर सकते हैं बाकी, तो बाकी दो सब्जेक्ट आप मेन अपने अच्छे से प्रिपेयर करके रखें, इससे आपको आगे फायदा होगा। ओके, जो एंट्रेंस एग्जाम है उसमें मतलब ज्यादा क्वेश्चंस जो थे वो एनालॉग और डिजिटल इन सब टॉपिक से ज्यादा थे क्वेश्चंस? यस सर, और कुछ क्वेश्चंस थे मशीन के भी, अच्छा पोर्शन था मशीन था, पावर इलेक्ट्रॉनिक्स पावर सिस्टम, इनका भी कुछ अच्छा वेटेज था इनका। अच्छा, मतलब आप इलेक्ट्रिकल से, तो वहां पे कोई ऐसा ऑप्शन था कि आपको कौन सी ब्रांच चूज करनी है, मतलब इलेक्ट्रिकल में पेपर देना है या इंस्ट्रूमेंटेशन में देना है, कुछ ऐसा भी प्रोविजन था? हाँ, आप उसमें कुछ क्राइटेरिया होता है, अगर आप इलेक्ट्रिकल या फिर इंस्ट्रूमेंटेशन EC बैकग्राउंड से हो तो आप EEE का भी पेपर दे सकते हो और इंस्ट्रूमेंट इलेक्ट्रॉनिक्स का भी पेपर दे सकते हो, आप दोनों से कोई सा भी पेपर दे सकते हो। तो आपने कौन सा चूज किया था? मैं इलेक्ट्रिकल की बीटेक मेरा इलेक्ट्रिकल का था, तो इसलिए मैंने EEE से दिया था। ओके, तो गरिमा थैंक यू वेरी मच फॉर शेयरिंग दिस इम्पोर्टेंट इन्फॉर्मेशन, एंड आई विश यू ऑल द बेस्ट फॉर योर ब्राइट फ्यूचर, मोस्ट प्रोबेबली नेक्स्ट ईयर यू विल गेट अ गुड इंटर्नशिप and then that will be converted into a good placement. Thank you so much, sir. All the best. Any message from your side to the students who will complete their BTech next year, or any message? I would like to say that don't lose hope, just keep trying and don't give up. Like हमारे लाइफ में ऐसे टाइम आता है कि हमें बहुत डीमोटिवेटेड फील होता है कि अब हम कुछ नहीं कर सकते और कुछ नहीं कर पाएंगे, तो गिव अप करना कोई ऑप्शन नहीं रखना चाहिए, हमें ट्राई करते रहना चाहिए, कुछ ना कुछ अच्छा हो ही जाता है। बिल्कुल बिल्कुल सही बात है, ये मैं अपने सारे स्टूडेंट से बोलता हूँ कि भाई एक ऑप्शन अगर आप अच्छा परफॉर्म नहीं कर पाए तो आप अदर ऑप्शंस, हमेशा ऑप्शंस फ्रिक्वेंटली आते रहेंगे लाइफ में, तो आपको ये सोचना है कि नेक्स्ट मतलब किस तरीके से आप जो आप चाहते हो लाइफ में अचीव करना उसको किस तरीके से कर सकते हो, अपॉर्चुनिटीज कभी खत्म नहीं होती है,
हमेशा अपॉर्चुनिटीज आपको विजिट करती रहेंगी, बस आपको अपने कॉन्फिडेंस को हाई रखना है और अपने हार्डवर्क को, मतलब बिना मेहनत करे तो कुछ नहीं मिलेगा, सो आप हमेशा मेहनत करें और प्लान करें, ठीक है नहीं? परेशान होकर बैठने से कोई सोल्यूशन नहीं होगा आपका। अगर कभी भी कोई रिजल्ट ऐसा है कि जो एक्सपेक्टेड नहीं आया है, तो आप आगे का प्लान करोगे अभी और क्या सारी अपॉर्चुनिटीज मेरे सामने हैं और उनको अचीव करने के लिए मैं कैसे मेहनत करूँ, ठीक है? आप रेगुलर पढ़ते रहो और एग्जाम आते रहेंगे और कहीं ना कहीं आपका सिलेक्शन होता रहेगा, ठीक है? तो सारे बच्चों को हमेशा इस बात को ध्यान रखना चाहिए। ओके स्टूडेंट्स, सो ऑल द बेस्ट एंड थैंक यू गरिमा। थैंक यू सर।